समझे? आपको उस काम में कोई नहीं हरा सकता है जिसको आप सबसे ज्यादा समय देते हैं। सफलता केवल समय मांगती है, जिसे आप लोग फोन पे दे देते हैं। तो आप जिसको जितना समय दीजिएगा वो चीज आपका होके रहेगा, बस और कुछ नहीं चाहिए। पढ़ने में तेज है, बैकग्राउंड का, जो लड़के कमजोर होते हैं ना, सोच कम टाइम देते हैं सब। देखिएगा जिनका मैथ कमजोर है सबसे कम टाइम मैथ को दिया है, जिसका इंग्लिश मजबूत है वो सबसे ज्यादा टाइम इंग्लिश को दिया है। हम सबसे ज्यादा टाइम जीएस को दिए हैं। जीएस सही है, नहीं समझे? आपके सीधा सा बात, सक्सेस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टाइम।